अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हमारी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करते हैं आप लोग सब ठीक होंगे और अल्लाह का शुक्र है कि हम लोग भी बिल्कुल ठीक हैं। तो जी वेलकम बैक टू माय चैनल लाइफ विद किड्स। तो आ गए हैं जी आपके साथ आज नई रूटीन शेयर करने। तो आपको बताते हैं जी हम लोग अपने किचन में, और आज की जो है वो रूटीन आपके साथ शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि आज खाने में क्या पकने वाला है। तो चलें जी, आ गए हैं अपने किचन में और आपको बताते चलें कि आज बनाने लगी हूँ ये है चने की दाल। बट ये दाल नहीं बननी क्योंकि मैं इसके बनाऊँगी शामी कबाब। तो जी मैंने अपने प्रीवियस ब्लॉग में भी आपको शेयर की थी रेसिपी आपके साथ। तो आज हम बनाएंगे शामी कबाब, जो कि सबको बहुत पसंद होते हैं, फैमिली में बच्चों को, और मज़े के बनते हैं। तो क्या कहते हैं, शामी कबाब सभी को बहुत पसंद होते हैं, मुझे खुद बहुत पसंद है, लेकिन मुझे जो है ना उसके साथ पसंद है, चावलों में मुझे बहुत पसंद है शामी कबाब। बिरयानी हो, पुलाव हो, उसके साथ, रोटी के साथ भी बस ठीक है, खाते हैं लोग, फैमिली मेरी सारी रोटी के साथ खाती हैं, या बाहर की हमीरी रोटी, नान वगैरह। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी रेसिपी बहुत मज़े की होती है, सब लोग बहुत लाइक करते हैं। और आप लोग भी ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी है। चलें जी, बस अभी हमारी तैयार होंगे तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा। चूल्हा तो जलाया नहीं है, वही डेंजरस। क्या करने लगी हो? तो पानी नहीं इसको ऐसे ही करो, फ्राई करना है। तो कूलर की इतनी आवाज़ आ रही है ना। ये देखें जी, मज़ेदार आलू वाला नान था ये, इसको हमने फ्राई किया है और ये और ज़्यादा क्रिस्पी और मज़े का लग रहा है। और मेरा तो फेवरेट है इस तरह से नान फ्राई करके खाना, चाय भी हो साथ, ज़बरदस्त हो जाता है काम। चलें, ये अम्मी का है, अम्मी को दें। अच्छा जी, ये है सिर्फ मेरे पास ये लहसुन, ज़ीरा और काली मिर्च। तो यही 3 चीज़ें मैं ऐड करती हूँ और बहुत ही मज़े की शामी बनाती हूँ। टाइम लगेगा, गर्मी बहुत है, और भाई मैं तो जा रही हूँ किचन से बाहर। Few moments later. जी मुझे ना आलू वाला नान भी दे देना और आलू वाला पराठा। अच्छा, अभी आपने शामी नहीं खाने? नहीं, शामी नहीं। क्यों? बोरिंग। बोरिंग? हाँ, ये तो आपको बहुत पसंद है। लेकिन मैंने पिछले वीडियो में बड़ा अच्छा लगा था, लेकिन आज पिछली वीडियो में अच्छा लगा था, कर लो बात। यानी कि मतलब ये है कि आपके जो पसंद का वो जो आलू का पराठा है ना, और आलू वाला नान, उसके चक्कर में कह रहे हो ना। चलें यार, वो ज़्यादा फेवरेट है, अभी खिला वो खिला देते हैं। ठीक। अहमद, फिर आज ट्यूशन में क्या क्या लिख के आए हो? क्या क्या बहुत सारा काम किया है। अच्छा, चलो अच्छी बात है। कितना रह गया आपका समर पैक? अभी तो बहुत बड़ा है। लेकिन मैं अब आपसे नाराज़ हो गई हूँ क्योंकि आपने बोला कि मम्मा आज मैंने आपकी शामी नहीं खाने। चले रात को खा लेना, जब पापा आएंगे ना फिर पापा के साथ भी खा लेना। ठीक है। ठीक है। माफी? नहीं, इसमें माफ़ी वाली कौन सी बात है, मेरे क्यूट बॉय। चले, तो अब्दुल्ला क्या कर रहा है? उसने खाना है? उसने भी खाना है। वो क्या खा रहा है? वो खा रहा है, मुझे लगता है दादू के पास नान खा रहा है। नहीं, नान नहीं खा रहा, मैंगो खा रहा है। अच्छा जी, ये देखें, ये हमारी दाल भी काफ़ी हद तक जो है हो गई है डन, लेकिन इसको ज़रा और स्मूथ करेंगे, नरम करेंगे इसको, फिर ना इस तरह से मज़ा नहीं आता। अब्दुल्ला, अस्सलाम वालेकुम। क्या खाया आपने? मैंगो खाया है? तो खाना नहीं खाना? खाना
लेकिन खाना क्या पकाए? खाना शामी। ये आपको पसंद है? ठीक है, बस अभी बच्चे हैं ना, खिलाती हूँ, तब तक आप भी भाई के साथ यही खा लेना। ये आलू का पराठा और आलू वाले, ठीक है। अभी दूसरा हम भी बचा है। अच्छा, दूसरा हम भी खाना है, चलो खा लो। मेरा डांस देखोगे? सुपर। ये लें जी, ये देखें जी, मैंने ये इन सारे शामी को तैयार कर लिया है। इनको मैंने इतना कूटा है, इतना कूटा है, इतना कूटा है कि ये आप देख सकते हैं कि इनकी अब क्या हालत है। अच्छा जी, तो अब हमने जितनी यूज़ करनी है उसको यूज़ करेंगे और बाकी हम लोग स्टोर कर लेंगे फ्रीज़र में इस तरह से। अच्छा, इसको फ्रीज़ करें ना तो आपको पता है ये ऊपर ना चिपक जाती हैं, तो इस तरह से ना आपने इसके ऊपर ये पॉलीथीन बिछा लेना है। ये कोई इस तरह की चीज़ रखनी है कि ये आपस में फिक्स ना हो, तो फिर जब जम जाती हैं ना, फ्रीज़ हो जाती हैं, तो फिर ये इसको हम उठाते हैं, उतारते हैं, तो ये फिर टूटती हैं। ठीक है जी, ये इस तरह से आपने इसको फ्रीज़ करना है। ये सही हो गया। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि बहुत ही आसान है। और दूसरी बात ये है कि कोई ज़्यादा इसमें मैंने चीज़ें नहीं डाली हैं और जस्ट इसमें मैंने 3 चीज़ें ऐड की हैं और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में मैंने आपको शामी ये बना के दिखाए हैं। ठीक है जी, अब हम इसको फ्राई करेंगे। मज़े से इसको खाएं आप लोग, नान के साथ खाएं या चावलों के साथ खाएं, पुलाव के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं। ठीक हो गया। अब मिलेंगे आप लोगों से इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट कुकिंग के साथ, नेक्स्ट रेसिपी के साथ इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।